बीजेपी के विचारधारा हाँ से हमें लड़ाई क्या जरूरत था अमित को बाबा साहब अंबेडकर जी को तो अपमानित करने का राहुल गांधी जी अब धर्म थे बाबा साहब अंबेडकर जी को तो अपमानित दिया जो शब्द उन्होंने यूज किया उसके बारे में रविंद्र चौहान ने आपको बताया क्या बीजेपी बताई नरेंद्र मोदी आर एस एस का प्रचार नरेंद्र मोदी और अमित शाह ने कोई न्याय नहीं पहुंचा है पर उस में विश्वास करें चलिए भारत में राष्ट्रीय कांग्रेस का लड़ाई पूजा पिता भारत से हमारा प्रिय नेता राहुल गांधी इससे भी इनके बीच से लड़ाई करते हैं मैं ए एम से द्वारा भारत की जनता को ये बताना चाहता हूं इसके बाद अरे अमरन सपोर्ट किया इन्होंने मुझे वक्तव्य को वापस लेने के लिए क्या नहीं कहा प्रधानमंत्री को चाहिए था कि अमित को बधाई और वापस कर ले माफी मांगे लेकिन प्रधानमंत्री ने पूरी तरह अमित शाह के जो वक्तव्य को समर्थन किया इसलिए दोषी केवल अमित शाह जिसका अर्थ है, है बीजेपी बाबा साहब अम्बेडकर को अपमानित करने में एक है ये लोग मिल करके तो बाबा साहब को अपमानित कर रहे संविधान को खत्म करना चाहते हैं आरक्षण को खत्म करना चाहते हैं इसलिए भारत की जनता एक होकर इस लड़ाई में शामिल होना चाहिए हमारे प्रिय नेता राहुल गांधी आज फरवरी से मैंने देखा बीजेपी के ये के कुछ लोग नाटक नाटक हैं, हैं। उनको समझते एक जो जो हुआ, हुआ, हमारे को को अपमानित अपमानित किया वो वो करने खिलाफ आंदोलन आंदोलन में लेकर पुलिस पुलिस लेते कस्टडी में ले

Obrigado. आने वाले दिनों में कांग्रेस पार्टी बाबा सभा के तो उनको मान्यता कर दिया उसके खिलाफ और लगाने अभियान अंदर बोले कि 26 में हमारा पार्टी नमित्व दी थी एक्सटर्नल पार्टी नमित्व दी थी बल्दार में है और बल्दार में हमारे कांग्रेस पार्टी

यानलाव जाफ मार्णु अधार उढ तराभ या किर्चो कमदृ, है सहहा假 है. तो रह लिया भंजाा, सूका गतEEध्मस, प्रिकिया थाइज कि या �ßएते जित्रा diyorे एक दिवसात मंत्रिमंडळ बनलं जात आणि अधिवेशनाच्या शेवटच्या दिवशी मंत्रिमंडळाच्या

मुख्यमंत्र्यांचं निवेदन आणि पोस्टमार्टम रिपोर्ट याच्यामध्ये तफावत आहे मुख्यमंत्री सरळ सरळ त्या निरीक्षकाला वाचवत मुख्यमंत्री पण दोषी आहे मल्टिपल झाली असताना त्यांना पहिले काही बिमाऱ्या होत्या आणि त्याच्यामध्ये त्यांचा मृत्यू झाला असं म्हणजे सरळ सरळ करून राहिले तुम्ही त्या याच्यावर आता I